आपके पास Realme का C35 मोबाइल है, यानी कि C35 मोबाइल है, उसके अंदर रिंगटोन या फिर वाइब्रेशन सेटिंग है वो वर्क नहीं कर रही है अच्छे से, यानी कि साउंड में आपको प्रॉब्लम आ रही है। जब आप कॉल करते हैं तब भी प्रॉब्लम आती है, या फिर आप कोई वीडियो प्ले करते हैं तब भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है, या फिर कोई आपको कॉल करता है तो रिंगटोन में आपको प्रॉब्लम आ रही है। कोई भी साउंड से संबंधित प्रॉब्लम आ रही है Realme के C35 मोबाइल के अंदर, तो उसे आप कैसे ठीक करेंगे। वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। आपकी प्रॉब्लम 3 सेटिंग है, उससे सही हो जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहली सेटिंग है, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। ठीक है, और यहाँ पे आपको देखना है साउंड एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको ये चेक करना है वाइब्रेट ऑन रिंग, ये वाला ऑप्शन ऑन तो है कि नहीं है। और यहाँ साउंड मोड आपको ये देखना है कि रिंगटोन है कि नहीं है। ये बेसिक सेटिंग है, फिर आपको बताऊँगा एकदम सटीक सेटिंग। तो रिंगटोन आप चेक कर लीजिए। उसके बाद ये देखो वॉल्यूम है, ठीक है, ये देखो वॉल्यूम है, ठीक है, ये आपको चेक कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है डू नॉट डिस्टर्ब, ये आपका यदि ऑन है तो आपकी रिंगटोन भी नहीं बजेगी फ़ोन की, तो इसे कर दीजिए बंद। ठीक है, अब यहाँ पे आपको रिंगटोन वाला ऑप्शन है। यहाँ पे आप कभी कभी क्या होता है कि आप अपने गले से लगा लेते हैं तो वो आवाज़ नहीं देती उतनी, तो आपको यहाँ पे ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है, नीचे वाला। ठीक है, अब यहाँ पे आपको ये मिलेगा मोर साउंड, इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपने हिसाब से, यहाँ टच साउंड है वगैरह वगैरह, यहाँ पे आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से। ठीक है, यहाँ पे स्क्रीनशॉट साउंड है, लॉक स्क्रीन साउंड है, डायल पैड साउंड है, इस तरीके से। तो यहाँ पे ये ऑप्शन कई होते हैं जिन्हें आपको यूज़ करना है। ठीक है, और भी मैं आपको बताता हूँ, अभी मैं दिखाता हूँ अब आपकी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व आप करेंगे। ठीक है, उसके लिए अदर सेटिंग पे जाएंगे। अदर सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ये कहेगा सिलेक्ट ऑटो सिलेक्ट, तो यहाँ पे ऑटो सिलेक्ट ही बने लेना है और आपको यहाँ से बंद निकल आना है। अब यहाँ पे ऑप्शन होता है कि मोनो करके आपको डालना है, MONO। मैं डालता हूँ मोनो, इस तरीके से आप डालेंगे मोनो ऑडियो, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, ये ऑप्शन आपका यदि ऑन है तो इसे कर दीजिए बंद। ठीक है, इस तरीके से मैंने यहाँ पे कर दिया। अब यहाँ से आपको एकदम से इससे बाहर निकलना है। ठीक है, ये देख सकते हैं मैं बाहर निकल आया हूँ। अब यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, सेटिंग का एक सर्च बार दिखता है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको डालना है रीसेट ऑल सेटिंग, या फिर यहाँ डालेंगे रीसेट सिस्टम सेटिंग। उसके बाद आप अपने फ़ोन की जो सिस्टम सेटिंग होती है उसे आप यहाँ से रीसेट कर दीजिए। ठीक है, रीसेट करेंगे, उसके बाद आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगी। ठीक है, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। फ़ोन का पावर वाला बटन दबा के फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट जरूर करें, जिससे आपकी प्रॉब्लम परमानेंट सही हो जाए। ठीक है, तो मिलता हूँ अगली वीडियो में। फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो हमें ज़रूर कमेंट में बताएं। जय हिंद।